तुम यहाँ अक्सर आते हो? वो पहाड़ मुझे बहुत फैसिनेट करता है। बस आता हूँ, सोचता रहता हूँ कि क्या होगा उसके उस पार। छोड़ूंगा नहीं मैं। एक दिन निकल जाऊंगा, देख लूंगा क्या है उस पार। सही कहते हैं लोग, पागल है तू। लोग कहते हैं तो सही कहते हैं। पहाड़ों के पीछे वाला घर। वो जो तामीर होने वाली थी, लग गई आग उस इमारत में।